Hello and welcome to Zara Commercial. Our topic is today contract of agency. So contract of agency hota kya hai? Yahan pe ek insaan dusre insaan ko appoint karta hai taki wo kaam kare uske behalf pe. So contract of agency hota kya hai? Maine kaha ki ek businessman dusre koi kisi insaan ko appoint karta hai taki wo use represent kare third party se. So I will repeat my words, my dear. Contract of agency hota kya hai? Sabse pehle, contract of agency jo hai, it's a part of Indian Contract Act 1872. The contract of agency is a part of Indian Contract Act 1872. Aur yahi agent aur principal, yahan pe do parties aati hai. Ek to agent aata hai, aur dusra principal aata hai. Aur ye define kiye gaye hai 182, section 182 of the act. Sir, contract of agency hota kya hai? Yahan pe ek businessman dusre ko appoint karta hai taki wo use represent kare, wo use represent kare third party se. Jo appoint karta hai use kehte hai principal, jise appoint kiya jata hai use kehte hai agent. Aur agent ko kaam karna hota hai as per the instruction of principal. So maine kaha agent aur principal ye define kiye gaye hai section 182 of the act. So maine kaha contract of agency kya hota hai, ye term jo hai batai gayi hai Indian Contract Act 1872 mein, aur wahan par hi bataya gaya hai agent kya hai aur principal kya hai. Kahan pe bataya gaya hai? Section 182 of the act. Aur principal aur agent, principal kaun hota hai? Jo agent ko appoint karta hai. Agent kaun hota hai? Jo represent karta hai principal ko with third party, my dear. So according to this section 182 ke section ke tahat, an agent is a person employed to do any act for another or to represent another in dealings with third person. I will repeat my words, my dear. According to this section, ek agent aisa insaan hota hai jise employ karta hai kaun? Principal employ karta hai taki wo koi kaam kare aur use represent kare third party se. Principal ke paas itna time nahi hota hai, wo har ek jagah nahi pahunch sakta hai, isliye wo apne agents ko appoint karta hai aur wo agent use represent karte hai third party se. So according to this section, an agent is a person employed to do any act or for another or to represent another in dealings with third person. Is section ke tahat ye bataya gaya hai. Ek agent ek aisa insaan hota hai jise hum employ karte hai, employed to do any act for another, employed to do any act for another. Agent ko hum employ karte hai use kaam karna hota hai, apna kaam karna hota hai nahi, kisi aur ka kaam karna hota hai aur use usi bande ko represent karna hota hai with third person. So aapne samajh aaya principal hota kaun hai, agent kaun hota hai. Principal wo hota hai jo agent ko appoint karta hai, agent wo hota hai jo principal ko represent karta hai. Aur yaad rakhe, my dear, the person for whom such act is done or who is represented is called principal. Use kaha kya kaha jata hai? Principal. Jise represent kiya jata hai to use kaha jata hai principal. To maine kaha tha jo contract of agency hai, it is a part of Indian Contract Act 1872. Aur agent aur principal define kiye gaye hai section 182 of the act. Aur yahan pe maine kaha according to this section, an agent is a person employed to do any act for another. Apna kaam nahi karna hai, kisi aur ka kaam karna hai aur use represent karna hai kisi aur ko with third person. And the person for whom such act is done, that's what you call principal. Okay, the contract, us contract jo legal relationship rakhe principal aur agent ko, use kaha jata hai agency. What you call that? Agency. The contract which creates the relationship of principal and agent is called agency. To maine ek example di hai, agar A ne appoint kiya B ko to act on behalf of him in a situation, there is a contract of agency. Here A is the principal and B is the agent. Aap apne screen pe dekh sakte ho, A ne appoint kiya B ko kaha ki mujhe represent karna, main har ek jagah nahi pahunchta hu, mujhe business deal hai, let it be in Delhi, aap jao mere badle. To B is the agent. Okay, my dear, so this is what you call contract of agency. So yahan pe ek principal hota hai aur agent hota hai. Principal is the owner aur jo agent hota hai wo kaam karta hai on commission basis.
ओके नाउ सो मोड्स ऑफ क्रिएशन ऑफ एजेंसी, अगर हम बात करेंगे मोड्स ऑफ क्रिएशन ऑफ एजेंसी, हम कैसे एजेंसी क्रिएट करते हैं? सबसे पहले बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट, दूसरा है बाय इंप्लाइड एग्रीमेंट एंड बाय रेटिफिकेशन. रेटिफिकेशन आप दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे, यहाँ पे आप पढ़ेंगे एक्सप्रेस एग्रीमेंट और पढ़ेंगे इंप्लाइड एग्रीमेंट. सो बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट अगर आप देखेंगे, एजेंसी बाय एक्सप्रेस, व्हेन यू एक्सप्रेस, जब आप डायरेक्टली एजेंट को बताओगे आप मेरे अंडर काम करो, मैं आपको अपॉइंट करता हूँ, मैं आपको कमीशन दूंगा, that's what you call agency by express agreement. So express agency means an actual agency created by written or oral agreement. Ya to aap written, you write down the contract, or aap usse orally batate ho ki aap mera agent bano. So through this agreement the principal authorizes a person to act as his agent. So isi एक्सप्रेस एग्रीमेंट से प्रिंसिपल लाता है किसे? एजेंट को. सर यहाँ पे हम एजेंट को कैसे लाते हैं? या तो हम कॉन्ट्रैक्ट लिखते हैं या तो ऑरली बताते हैं उसे कि आप मेरा काम करो, आप मुझे रिप्रेजेंट करो, आप मेरे बदले वहाँ पे जाओ. सो दैट्स व्हाट यू कॉल्ड एजेंसी बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट. ओके माय डियर, फॉर एग्जांपल ए लिस्टिंग एग्रीमेंट बिटवीन अ सेलर ऑफ अ रियल एस्टेट एंड अ ब्रोकर इज एन एक्सप्रेस एजेंसी माय डियर. सो दिस इज व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट. वो एजेंसी जहां पे आप लिटरली बताते हो एजेंट को कि आप मेरे एजेंट बनो या उससे कॉन्ट्रैक्ट साइन कराते हो दैट यू आर माय एजेंट, यू विल रिप्रेजेंट मी विद द थर्ड पर्सन, दैट्स व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट. ओके, आफ्टर दैट एजेंसी बाय इंप्लाइड अथॉरिटी. सो इंप्लाइड अथॉरिटी मतलब मैं आपको बताता हूँ. This type of agency comes into force by virtue of relationship between party or by the conduct of parties. Okay, मैंने example दी है, मैं ये नहीं पढ़ूंगा, मैं आपको ऐसे ही बताऊंगा. For example, my name is Izar and मेरा जो भाई है उसका नाम है जुबैर. So I went to foreign country. मैं foreign country गया, बस मुझे मेरा काम है और मुझे इस country में यहाँ पे land है. ठीक है, मेरे भाई ने मुझसे बिना कहे उसने ये land दिया किसी और को. ठीक है, अब उस लैंड से वो रेंट ले रहा है. सो देयर जो जुबैर है माय डियर ऑटोमेटिकली मेरा एजेंट बना. तो मैंने लिखा क्या है, इजार एंड जुबैर आर ब्रदर्स, इजार हैज़ गॉट सेटल्ड इन फॉरेन कंट्री विदाउट एनी रिक्वेस्ट फ्रॉम जार, जुबैर हैज़ हैंडेड ओवर इजार्स एग्रीकल्चर लैंड ऑन सर्टन बेसिस टू अ फार्मर एंड जुबैर इज कलेक्टिंग एंड रिमिटिंग द अमाउंट ऑफ रेंट टू जार. फॉर एग्जाम्पल जो इस लैंड की रेंट आ रही है 3 लाख, जुबैर क्या करता है, मेरा भाई है, वो पैसा उठाता है 3 लाख और मुझे सेंड करता है. तो जुबैर बना ऑटोमेटिकली मेरा एजेंट और मैं बना प्रिंसिपल. तो यहाँ पे एजेंसी कैसे बनती है, बाय इंप्लाइड अथॉरिटी. एज ही इज़ माय ब्रदर तो एज पर रिलेशनशिप ये यहाँ पे एक एजेंसी बनी, उस एजेंसी को हम नाम क्या देते हैं, एजेंसी बाय इंप्लाइड अथॉरिटी. इससे पहले जो था वो था एजेंसी बाय एक्सप्रेस, एक्सप्रेस एजेंसी. वहाँ पे हम एक्सप्रेस करते थे, किसी को कहते थे आप मेरे एजेंट हो. मैं अपने यहाँ पे मैं अपने भाई को मत ना कहूँगा यू आर माई एजेंट, बट आवर रिलेशनशिप ऑटोमेटिकली हमें ऑटोमेटिकली उसे क्या बनाते हैं, मुझे प्रिंसिपल बनाते हैं, उसे क्या बनाते हैं, एजेंट. सो दिस इज़ व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय इंप्लाइड अथॉरिटी. अब एजेंसी बाय इंप्लाइड अथॉरिटी जो है ना, ये 3 तरह का है. पहला है एजेंसी बाय नेसेसिटी, सेकेंड वन इज एजेंसी बाय स्टॉप, थर्ड वन इज एजेंसी बाय होल्डिंग आउट. लेट मी रिपीट माई डियर, ये एजेंसी है ये 3 टाइप्स की है. The first one is agency by necessity. The second one is agency by stopper. Third one is agency by holding out. So let's discuss one by one. So agency by necessity. When you say necessity, जब ज़रूरी और ज़रूरी होता है कि आप agent बनते हो automatically. The agency which is made because of certain circumstances or outcomes faced by the so-called agent is called agency. I use the term so called agent. असल में वो agent नहीं होता है, automatically बनता है वो agent. Okay my dear, मैं आपको बताता हूँ. At times it become necessary to person to act as agent to the other. For example, A has handed over 100 quintals of butter for transportation. ठीक है, इसने 100 quintals of butter दिए transportation company को कि ये for example Delhi से लाओ कश्मीर. कहाँ से लाने हैं, Delhi से कहाँ लाने हैं, कश्मीर. ठीक है, अब बीच में रोड बंद हो गया, अगर रोड बंद हो गया भाई ये बटर तो ज़ाया हो जाएगी, तो अब उसमें होगा क्या, तो यहाँ पे जो होगा, सो यहाँ पे असल में था ये बेलमेंट कॉन्ट्रैक्ट. नाउ अज्यूम दैट इन द ट्रांजिट ऑल व्हीकल्स हैज़ गॉट स्टॉप्ड,
अब सारी गाड़ियाँ रुक गई. जब ये रुक गई सो इट टेक्स 1 or 2 weeks. आपको जम्मू का रास्ता नहीं पता है, वहाँ पे कभी कभार 15 दिन भी लगते हैं. अब ये जो बटर है ट्रक में ये तो ज़ाया हो जाएंगे. अब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने क्या किया, इसने ये बटर नियर बाई विलेज जो वहाँ पे था इसने वो बेचा. सो हेयर एजेंसी व नेसेसिटी कैन बी सीन. सो ट्रांसपोर्ट कंपनी बनी एजेंट किसकी, मेरी. आई विल रिपीट माई वर्ड्स माई डियर. बाई नेसेसिटी क्या होता है, जहाँ पे कोई हालात उसे बनाती है एजेंट. मैंने कहा था मुझे लानी थी बटर. कहाँ से लानी थी, दिल्ली से लानी थी कश्मीर. ठीक है माय डियर. अब जो दिल्ली से जब आ रहे थे तो रास्ते में हुआ क्या, रास्ते में रोड ब्लॉक हो गया. अब ये रोड ठीक होगा आफ्टर 15 डेज. अब यहाँ पे तो बटर बहुत सारी है, ये तो ज़ाया हो जाएगी. ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट कंपनी ने क्या किया, ट्रांसपोर्ट कंपनी ने ये बटर नियर बाई विलेज में भेजी. प्रॉफिट आया, लॉस हुआ, पैसा कितना आया, ये पैसा ये ट्रांसपोर्ट कंपनी किसे देगी, मुझे. तो ट्रांसपोर्ट कंपनी बाय द सर्कमस्टेंस एक्ट एज एजेंट और मैं बना प्रिंसिपल. सो एजेंसी बाय नेसेसिटी माय डियर. तो यहाँ पे कहते थे एजेंसी बाय नेसेसिटी. नाउ द नेक्स्ट वन इज एजेंसी बाय स्टॉप अप, वेयर अ पर्सन बाय कंडक्ट और वर्ड्स, बाय हिज कंडक्ट और वर्ड स्पोकन और रिटन विलफुली लेट्स अनदर टू बिलीव दैट अ सर्टन पर्सन इज एक्टिंग एज हिज एजेंट. लेटर द फर्स्ट पर्सन कैन नॉट डिनाई दिस फैक्ट. सो ये तो समझ नहीं आया. सो मैं आपको समझाता हूँ. ए ने कहा बी से, ए टेल्स किसे, बी को, आई एम सीज एजेंट. ए ने कहा किसे, बी को, कि मैं सी का एजेंट हूं, और सी चुप करके बैठा. बी को क्या लगेगा, भाई ए तो इसका एजेंट है क्योंकि सी भी यहां पे है. आई विल रिपीट माई वर्ड्स. ए ने कहा बी को कि मैं मीन्स ए इज सीज एजेंट, दैट आई एम द सीज एजेंट, और सी चुप करके बैठा. सी ने कुछ नहीं कहा तो बी को क्या भरोसा होगा. सो बी को भरोसा होगा कि ए इसका एजेंट है क्योंकि इसके सामने कह रहा है. कल को अगर ए कोई नुकसान करेगा बी पकड़ेगा सी को. सो दैट्स व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय स्टॉप. ए टेल्स बी इन द प्रेजेंस एंड विद इन द हियरिंग ऑफ सी दैट ही मीन्स ए इज सीज एजेंट. सी डज नॉट ऑब्जेक्ट टू दिस स्टेटमेंट एंड कीप्स क्वाइट. Later on, B enters into a transaction with A, believing that A is C's agent. C is bound by this transaction and will be stopped from denying that A was his agent because usne us waqt khamoshi ikhtiyar kar li thi. Theek hai? That's what you call agency by stopper. Theek hai? Pehla tha necessity, second one stopper. The third one is agency by holding out, my dear. Agency by holding out mein kya hota hai? मेरा कोई दोस्त वो मेरे बदले किसी को रिप्रेजेंट करता था, वो मेरे बदले मुझे रिप्रेजेंट करता था थर्ड पार्टी से. अब ही इज़ नो लॉन्गर माई फ्रेंड. अब उसने किसी से उधार लिया, वो बंदा मुझे पकड़ता है. मैंने कहा क्यों, उसने कहा यार आप वो तो आपको रिप्रेजेंट करता था. सो दैट्स व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय होल्डिंग आउट. या मैं ऐसे आपको एग्जाम्पल दूंगा. ए allows his servant habitually to buy goods on credit from local dealer and pays for them. A का एक servant है, ठीक है, वो usually जाता था local dealer के पास और उससे वो चीज़ें खरीदता था सर उधार पे. अगर वो उधार पे खरीदता था फिर A उस dealer को पैसा देता था क्योंकि वो servant करता था A का काम. ठीक है यहाँ तक. I will repeat my words. A का servant है, ठीक है, वो सर्वेंट लाता था गुड्स, वेजिटेबल्स या कोई भी चीज़ लाता था वो डीलर से, लोकल डीलर से क्रेडिट पे, ठीक है, ए के लिए. अब हुआ क्या, एक दिन हमने ए ने इस सर्वेंट को निकाला. अब जो वो सर्वेंट है ना उसने उधार पे उस डीलर से बहुत सारी चीज़ें ले ली. लेट इट बी उसने 15,000 के गुड्स ले लिए और भाग गया. अब डीलर किसे पकड़ेगा, डीलर पकड़ेगा ए को क्योंकि ए को ज़रूरी नोटिस देनी थी कि अब वो मेरा एजेंट नहीं है, अब वो मेरा सर्वेंट है नहीं. तो इसे कहते हैं एजेंसी बाय होल्डिंग आउट. तो मैंने एग्जांपल दी है, ए अलाउज हिज सर्वेंट हैबिचुअली टू बाय गुड्स ऑन क्रेडिट फ्रॉम लोकल डीलर एंड पेज फॉर देम. वन डे ही टर्मिनेटेड द सर्विस ऑफ हिज सर्वेंट विदाउट एनी नोट्स टू द डीलर. उसने नोट्स नहीं दी डीलर. द सर्वेंट परचेज गुड्स वर्थ ₹100 ऑन क्रेडिट एज यूजुअल आफ्टर हिज टर्मिनेटेड. ए इज लायबल फॉर द परचेज मेड बाय हिज सर्वेंट. सो ए को वो पैसा देना है,
ठीक है माय डियर, किसे? लोकल डीलर को. दिस व्हाट यू कॉल एजेंसी बाय होल्डिंग आउट. ओके, नाउ एजेंसी बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ यहाँ पे किसी का नहीं चलता. ठीक है, अ वाइफ इज कंसिडर्ड टू बी द एजेंट ऑफ हर हस्बैंड. ठीक है, वाइफ ऑलवेज होती है एजेंट किसकी? अपने हस्बैंड की. अ हस्बैंड इज बाउंड टू सप्लाई ऑल द नेसेसिटीज टू हिज वाइफ. इफ ही मेक्स नो एडिक्वेट प्रोविजन फॉर हर मेंटेनेंस, शी इज एंटाइटल्ड टू प्लेज हिज क्रेडिट फॉर नेसेसरीज. फॉर एग्जाम्पल, एक बंदा है, उसकी बीवी जाती है डीलर के पास, वो तो उसे उधार देंगे. क्यों देंगे उधार? बिकॉज एज पर द रेपुटेशन ऑफ हस्बैंड. माय डियर, तो अकॉर्डिंग टू द एजेंसी बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ, द हस्बैंड शैल नॉट लायबल. हस्बैंड लायबल नहीं है अगर द वाइफ वॉज नॉट ऑथराइज्ड टू डील विद द ट्रेडर्स. अगर वाइफ को आपने ये ऑथराइजेशन नहीं दी कि आप डीलर के साथ कॉन्टैक्ट में रहो, कि आप उसे कहे कि मुझे कोई चीज़ नहीं चाहिए. ठीक है, या इट्स लाइक दैट. द ट्रेडर वी आर इन्फॉर्म्ड एक्सप्रेसली नॉट टू हैव डीलिंग्स विद द वाइफ. ट्रेडर को आपने पहले ही कहा कि कोई भी डीलिंग्स, कोई भी आप चीज़ उसे नहीं देंगे. देयर इज सफिशिएंट सप्लाई ऑफ नेसेसिटीज़, आपने ऑलवेज सफिशिएंट सप्लाई. सर ये तो क्या है भाई, ये ला है, मैं ये चेंज नहीं कर सकता, जो बताया गया है मुझे ये बताना है. ठीक है, तब भी ये रूल्स प्रूव करके भी अगर ये चीज़ें भी दी होगी, तब भी जो वाइफ है वो चीज़ें तब भी उधार पे लेगी, और एट दैट टाइम यू हैव टू पे. इज दैट क्लियर? सो दिस व्हाट यू कॉल एजेंसी बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ. आई होप आपको एजेंसी का टॉपिक समझ आया. यहाँ तक अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप हमें ड्रॉप करें अपना कमेंट इन आर कमेंट सेक्शन, और यू कैन डायरेक्टली व्हाट्सएप अस ऑन 9622701070. टिल देन स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड.